अगर आपको गले का कोई भी मसला है, गला दर्द कर रहा है, आवाज बैठ गई है, खांसी है, नजला है, जुकाम है, रेशा है, किर है, आपने क्या करना है, 1 कप नीम गर्म पानी का लेना है। उसके अंदर छोटा जो टीस्पून होता है, आधा चम्मच हल्दी का डालना है और आधा चम्मच आपने सूंड पाउडर का डालना है। अच्छी तरह मिक्स करके 5 मिनट के लिए उसे स्टीम कर दें। उसके बाद 2 चम्मच बीच में शामिल करने आपने शहद के। सुबह शाम 2 टाइम खाने से 1 घंटा पहले इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला गले के जितने भी मसाइल हैं उनसे आपको छुटकारा हासिल होना शुरू हो जाएगा। जज़ाकुमुल्लाहु खैर।